अस्सलाम वालेकुम। अच्छा यार, ये जो पंखे वाला कंप्रेसर है ना, इसको मोटरसाइकिल पर आजकल बहुत ज़्यादा दोस्त लगा रहे हैं। ये वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। आज हम आपको बताएंगे कि इसका मोटरसाइकिल पर लगाने का मेन मकसद क्या और किस प्रॉब्लम के लिए ये लगाया जाता है और कौन सा मसला इसको लगाने से हल हो जाता है। इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगा। आपने वीडियो के साथ जुड़े रहना। हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को क्लिक कर ले, क्योंकि और भी ऐसी नए आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। ये देखें, ये जो तार मैंने ढूंढ ली है ना, ये तार है गुटका कवैल की। ये जो गुच्छे से गुटका कवैल आ रही है ना, ये उसकी तार है। ये ब्लैक और रेड कलर की तार होती है। आपने भी इस तार को ढूंढकर इस तार को आपने कट कर ना इसको ऐसे छिल लेना है। ये इस तार का जोड़ लगा हुआ था, हमें ज़रूरत नहीं पड़ी। अभी हमने क्या करना है अभी हमने ये दो तारें लेनी है। दो तारें लेने के बाद कंप्रेसर को इधर रखते हैं। उसके बाद हमने क्या करना है, हमने कटर लेना है। कटर की मदद से इन तारों को छिल कर लेना है। ये देखिए, ऐसे आपने भी इन तारों को छिल लेना है। ये देखिए, उसके बाद हमने क्या करना है, अभी हमने इन तारों को हल्की हल्की सी मरोड़ी देनी है। उसके बाद हमने इस तार को ऐसे इधर लगाकर ऐसे हमने अच्छे तरीके से इसको मरोड़ी देनी है। इसका अच्छे तरीके से हमने ऐसे टांका लगा लेना है। जैसे मैं लगा रहा हूँ वैसे बिल्कुल भाईजान आपने भी लगाना है। कोई इतना मुश्किल काम नहीं, बिल्कुल आसान सा काम है। अगर आप वीडियो देखकर कंप्रेसर लगाएंगे मोटरसाइकिल पर तो आप बिल्कुल आसानी के साथ लगा सकते हैं। तो इंशाल्लाह आपको कंप्रेसर लगाने में फ़ायदा भी होगा। ये देखिए, ऐसे आपने इसको अच्छे तरीके से मरोड़ी दे लेनी है। ऐसे इसको इधर से मरोड़ी देकर अभी हमने क्या करना है, इनकी तारों को इधर से भी हमने छिल लेना है। ये देखिए मेरा भाई, आपने भी बिल्कुल इसी तरीके के साथ इन तारों को इधर से छिल लेना है। इधर से छिलने के बाद अभी हमने क्या करना है, हल्की हल्की मरोड़ी दे लेनी है इसकी तारों को। ये देखिए, इस तरीके से हल्की हल्की सी मरोड़ी देनी है आपने इनकी तारों को। मरोड़ी देने के बाद अभी हमने क्या करना है, ये जो यूनिट के अंदर से तार आ रही है ना गुटका कवैल की, अभी हमने इधर इसको भी ऐसे हमने टांका लगा लेना है। इसको टांका लगाने के बाद ये जो तार दूसरी गुटका कवैल की तरफ से आ रही है, अभी हमने क्या करना है, एक तार इधर लगा लेनी है इसकी। एक तार यूनिट की तरफ लगानी है, एक तार हमने गुटका कवैल की तरफ लगा लेनी है। इनको भी अच्छे तरीके से टांका लगा लेना है ऐसे हमने। अभी हमने इसके बाद क्या करना है, ये हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अभी हमने इनकी तारों के ऊपर अभी हमने टेप लगानी है। आपने भी बिल्कुल ऐसे अच्छे तरीके के साथ टांके लगाने के बाद टेप लाजमी लगानी है। टेप लगाने के बगैर आपने गाड़ी को स्टार्ट नहीं करना। ये देखिए मेरा भाई, टेप लगाने के बाद मैं आपको गाड़ी स्टार्ट कर गाड़ी का करंट भी चेक कराता हूँ कि गाड़ी का करंट कितना अच्छा हो चुका है। तो और मेरा भाई, कंप्रेसर लगाने का मेन मकसद ये है कि अगर हमारी गाड़ी 40 या 45 की स्पीड से ऊपर मिसिंग करती है ना, वो मिसिंग भी गाड़ी छोड़ जाती है, तो उसके बाद हमारी गाड़ी की पेट्रोल की एवरेज भी 70 से 80 किलोमीटर बिल्कुल आसानी के साथ कर लेगी हमारी मोटरसाइकिल। इतना सा फ़र्क पड़ जाता है ये कंप्रेसर लगाने की। मेरा भाई, इसी तरीके के साथ आपने कंप्रेसर लगाना है तो इंशाल्लाह ताला आपकी भी गाड़ी बहुत अच्छी वर्किंग करेगी। इंशाल्लाह पेट्रोल भी बहुत कम पिएगी और गाड़ी का तोड़ा भी बहुत अच्छा हो जाएगा। उसके बाद हमने क्या करना है, इस कंप्रेसर को अभी हमने इसका जो यूनिट है इसको इधर लगाना है। यूनिट को इधर लगाने के बाद अभी हमने कंप्रेसर को किधर लगाना है, कंप्रेसर को अभी हमने इधर लगाना है। ये देखिए मेरा भाई, इधर इस तरीके के साथ हमने कंप्रेसर को लगा लेना है। ये देखिए, हमने कंप्रेसर भी लगा लिया है इधर। अभी हमने क्या करना है, इसका प्लग होल्डर को उतारना है। प्लग होल्डर को उतारने के बाद हमने इसको ऐसे हमने इधर से उतार लेना है। इसको उतारने के बाद अभी हमने क्या करना है, गाड़ी को स्टार्ट करना है। इधर इसको ऐसे हम पकड़ते हैं। अभी हमने गाड़ी को स्टार्ट करना है। अभी हम किक मारते हैं इसकी। ये देखिए मेरे भाई, गाड़ी या गियर में अभी हम इसका गियर निकालते हैं। गियर निकालने के बाद अभी हमने क्या करना है, गाड़ी को स्टार्ट करना है। ये देखिए मेरा भाई, गाड़ी को अभी हमने स्टार्ट कर लेना है ऐसे। ये देखिए स्टार्ट कर ली। ये देखिए मेरा भाई, गाड़ी का करंट चेक करें। माशाल्लाह बहुत अच्छा करंट बन चुका है। आपने बिल्कुल इसी तरीके के साथ कंप्रेसर लगाना है। इंशाल्लाह आपकी गाड़ी की 70 से 80 किलोमीटर
आसानी के साथ एवरेज होगी और गाड़ी की पिक भी बहुत अच्छी बन जाएगी। ओके, अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में याद रखना।